अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद तैयब और ये मेरा कारीगर है मुजीब। और हमारे पास गाड़ी है ये फोर्ड। और मसला ये था कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो कंपनी में लेके गए। कंपनी में चेक कराइए गाड़ी उन्होंने सारा कुछ, फिर भी उनसे स्टार्ट नहीं हुई वकाले से। ये सारे पेपर कंपनी से उन्होंने निकाले हैं, उनकी डिस्क्रिप्शन, डायग्राम, ये देख कल स्टार्ट। ये कंपनी में गई और इनमें ना PRN की लाइटें नहीं आ रही थी, ये P की लाइट नहीं आ रही थी, इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो इशू थोड़ा सा था, गियर भी उन्होंने चेंज कर दिया था। तो मसला ये था कि इसका ये न्यूट्रल वाली तार उन्होंने जब टाइट करते थे ना अंदर से ना फिर जाती थी, तो इसकी वजह से गाड़ी के अंदर से लाइट नहीं आती PRN की। उन्होंने सिलेक्टर लीवर भी चेंज कर दिया, देखो सिलेक्टर लीवर ले आया, वो भी चेंज कर दिया है। और ये हमारा बड़ा कारीगर है। और ये देखें सिलेक्टर लीवर और क्या लेके आए थे, और ये माउस भी वो लेके आए ओरिजिनल डब्बा पैक। अभी हमने गाड़ी 1 मिनट से पहले गाड़ी उनको स्टार्ट करके दे दी।